अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं हूं मोहम्मद शबीर। ये हमारे पास आम कंपनी की है, चाइना की, और ये मॉडल भी आपके सामने है HWM12S20N ये मॉडल है। और इसका मसला ये है कि इसका जो है इसका स्पिनर ये आवाज़ देता है। ये चेक करना है कि भाई ये आवाज़ का क्या मसला है। और इसके अलावा ये वाटर भी आउट नहीं करता। शायद इसके अंदर जो है ना कचरा वगैरह है क्या है, जो चेक करना पड़ेगा कि भाई कहाँ पे कचरा है या क्या मसला नीचे है, वो चेक करते हैं और फिर आपको बताते हैं। अच्छे जोड़े हों तो चुप लो। ये इसके 6 पेज हैं, 6 पेज हैं। ये 6 पेज खुलेंगे तो इसका ड्रम बाहर आएगा। और सबसे पहले ये खोलना है। ये हमने खोल के रखा हुआ है, आपको दिखा रहे हैं। और इसके अलावा ये इसके पेज हैं, ये यहाँ से इसे खोलना पड़ेगा। ये पेज खोल के ये तकरीबन 6 पेज है। ये ज़रा मुश्किल होता है, इससे तेल लगा के रखना पड़ता है, तभी जाके इसका जो है ना जो डस्ट वगैरह है वो साइड पे होती है। ये हो गया। तो अब इरफान साहब इसको बाहर आराम से चुप के बाहर कर दो। ये आराम से निकल जाएगा। ये अब देख रहे हैं, ये निकल गया। और ये है नीचे, टब तो साफ़ है लेकिन ये आप निकालें भाई, कोई सामान इसके नीचे पड़ा है। ये देखें आप, ये आवाज़ दे रहा है। ऐसे पकड़ो, ये गालबान ये कार्ड इसके अंदर आया हुआ था। पकड़ के रखें, पकड़े। ये देख रहे हैं आप, ये था इसका अंदर जो आवाज़ दे रहा था। बाकी मज़ीद इसका चेक करते हैं कि भाई और कुछ तो नहीं है, पानी वगैरह क्यों रुकता है। तो ये था मसला, मैंने आपको बता दिया है। बाकी इसका कोई मसला नहीं है। ये टब दोबारा हम इसे फिट करते हैं, फिट करके तो फिर देखते हैं, इसका पानी वगैरह चेक करते हैं। ये जो था मसला है तो ये क्लियर हो गया, मैंने निकाल दिया। अब हम एक दफ़ा टब लगाते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। इसकी यहाँ से आदमी सफाई कर ले ताकि ये दोबारा जो है ना दोबारा उसके साथ गड़बड़ ना करे। ठीक है, ये क्लियर हो गया। ये साफ कर ले। पेंट वगैरह हमारे पास नहीं है, पेंट को छोड़े, पेंट से लंबा काम होता है। ये हो गया, ठीक हो गया। हाँ जी, ये तो फिट कर दिया हमने। ये देख लें, ये फिट हो गया इसका। ये भी लगा दिया टब ऊपर, ये भी फिटिंग करेंगे। और बाद में पानी डाल के चेक करते हैं कि पानी की क्या पोजीशन है। मसला पानी का था। ये तारे पहले खोली थी, ये टाई वगैरह लगा रहे हैं बजाय टेप लगाने की। आप देख रहे हैं ये यहाँ पे ये टाई लगी, दूसरी आपने यहाँ पे लगानी है, ऐसे दिनाल लगनी, फिर उत्ते ऐसे दिनाल लगनी। हाँ ऐसे दिन, हाँ बिल्कुल ऐसी तरह ला दें। अभी ये मुकम्मल कर दिया है। और इसका जो है ना अभी मैं आपको चेक भी करा देता हूँ। ये चल रही है, ठीक है। ये भी सिस्टम ठीक हो गया। अब इसका पानी वाला जो प्रॉब्लम था वो भी क्लियर करते हैं। यहाँ से हमने इसे ऑन किया, यहाँ पे आ जाता है। यहाँ पे ये इसका जो है ना स्पिनर ऑन होगा और यहाँ पे यहाँ से डायरेक्ट इसका स्पिनर चलेगा। और उसके बाद इसका जो है ना ड्रम चलेगा। अभी इसकी मोटर चल गई है तो ये पानी ओके हो गया, ठीक हो गया। हाँ जी, ये सारा क्लियर हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, ओके हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक हो गया। ये था मसला इसका जो हमने क्लियर कर दिया। ये पानी निकल रहा है, अब देख रहे हैं। हाँ जी, तो अब इसका स्पिनर चलेगा। ओके, ये था मसला इसका। मॉडल भी आपने देख लिया, ये मसला था। ओके, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखें।